फ्रेंड्स, वैसे तो छींक सबको आती है, लेकिन फिर भी कई लोग छींक को जबरदस्ती रोकने की कोशिश करते हैं। पर क्या आपको पता है कि छींक को जबरदस्ती रोकना हमारे शरीर के लिए कितना खतरनाक हो सकता है? तो आइए हम आपका ज्ञान बढ़ाते हैं। आप हमारे लाइक व सब्सक्राइब बढ़ा दीजिए। दरअसल नाक में इन्फेक्शन और डस्ट जाने की वजह से हमें छींकें आती हैं, और जब भी कोई छींक रोकने की कोशिश करता है तो छींक का दबाव हमारे गले की नस व कान के पर्दे फाड़ सकता है। इसका असर हमारे दिमाग पर भी पड़ता है। कुछ रेयर केसेस में छींक रोकने से दिल का दौरा भी पड़ सकता है, इसलिए छींक को कभी भी नहीं रोकना चाहिए। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।